हिंद में दारुल देवबंद न होता तो यकीन माने आज हिंदुस्तान में इस्लाम का नाम लेवा शायद कोई होता। जामे मस्जिद दिल्ली, जामे मस्जिद गरनाता से आगे बढ़ चुकी होती। 800 साल हस्पानिया में मुसलमानों ने हुकूमत की है, आज वहां इस्लाम का नाम लेवा कोई नहीं। शेखुल इस्लाम मुफ्ती तकी उस्मानी दामत बरकातुम अपने सफरनामे में लिखते हैं कि जब मैं हस्पानिया के एयरपोर्ट पे उतरा तो किबला नुमा की मदद से मैंने किबले का तयन किया ताकि नमाज पढ़ूं, वरना वहां काबे की सिमत बताने वाला भी कोई नहीं। ये आलम है। लेकिन उलमाए देवबंद, रब्बे करीम ने इनको चुना और दारुल देवबंद बना।